दोस्तों आपने इंसानों को शॉपिंग करते तो अक्सर देखा ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी किसी पक्षी को शॉपिंग करते देखा है? अगर नहीं देखा तो आज देख लीजिए। जापान में लाला नाम का यह एक पेंगुइन है जो बड़े मजे से सड़कों पर घूमता है और कांधे पर बैग लटकाए हुए अपने लिए बाजार से मछली खरीदने जाता है। ये अपना ख्याल खुद रखना जानता है, पानी मांगना, भोजन करना और यहाँ तक कि अपने लिए खुद की शॉपिंग करना बखूबी आता है इसे। गाइस, पेंगुइन एक ऐसा जीव होता है जो अंटार्कटिका जैसे ठंडे इलाके में ही पाया जाता है। यदि इन्हें गर्म इलाकों में लाया जाए तो इनके बचने की संभावना बेहद कम हो जाती है, लेकिन इस मस्तमौला पेंगुइन पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये अपनी अलग ही जिंदगी जीता है। इसीलिए गाइस, लाला के लिए एक लाइक तो बनता है।